सो हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल जी। इसका नाम है दी एलोन राइडर। तो भाई क्या हाल है सबके। तो भाई स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तो भाई अभी अपने साथ होने वाले भाई KTM RC 200 और भाई उससे साथ होने वाला भाई फुल सिस्टम एग्जॉस्ट, वो भी SC प्रोजेक्ट का कस्टम एग्जॉस्ट है, ओरिजिनल नहीं भाई, ठीक है। और भाई इसका प्राइस मैं अभी बता देता हूँ। ये भाई आपको मिल जाएगा, ये जो कैन है इसका, ये 2000 का मिल जाएगा और ये आपको बेंड पाइप मिल जाएगा 2000 का। और भाई अलग अलग बाइक का अलग अलग रेट है, क्योंकि भाई उसका जो बेड पाइप होता है R15 का ले सकते हो या फिर NS वगैरह का, उसके प्राइजेस अलग होंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। बट भाई 4000 के अंदर आपको ये मिल जाएगा। और भाई लगाने का जो प्राइस है वो आपका 300-400 वो ले लेगा आपका मैकेनिक, ठीक है। तो भाई ये इसका मैं एक बार साउंड आपको सुना देता हूँ। अगर आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, देख लेना कि कैसे इसकी फिटिंग हुई थी। ओके, फिलहाल आप आवाज़ को सुनो, ठीक है। तो भाई ये रही कुछ साउंड। और भाई ये इसको भाई गर्म करने में बहुत टाइम लगता है भाई, ये नहीं गर्म होता, बट इसको भाई टच नहीं कर सकते, ये बहुत ज़्यादा हीट कर जाता है, ठीक है। तो भाई बाकी सब चीज़ें भाई थोड़ी सी माइलेज ड्रॉप हुई थी, बोल सकते हो। अगर 25 की दे रहे थे तो भाई 20 की आ गई है, मतलब 25 के अराउंड इसकी माइलेज दे रही होगी। तो भाई वो उसका वीडियो मैं बाद में ट्राई करूँगा बनाने की, अच्छा खासा से उसको मैं बनाऊँगा, ठीक है। तो भाई चलते हैं डायरेक्ट मोटोब्लॉगिंग सेटअप पर, और भाई इसकी फ्लाई बाई वगैरह भी सुनाएंगे आपको। और भाई आपको प्योर साउंड मिलने वाला है SC प्रोजेक्ट का, वो भी KTM RC 200 के साथ, ठीक है। तो भाई डायरेक्ट चलते हैं मोटोब्लॉगिंग सेटअप पर। चलो भाई फ्लाई बाय देते हैं, चालू कर दिए। तो भाई आ चुके हैं मोटोब्लॉगिंग सेटअप पर। ओहो भाई नया हाईवे बन रहा है, आप लोग आवाज को एंजॉय करो, SC प्रोजेक्ट को एंजॉय करो। भाई ओ क्या साउंड है भाई इस बाइक की। भाई अभी हमें नीचे से जाना पड़ेगा, क्योंकि आगे से रास्ता बंद है हाईवे का, फ्लाईओवर का। तो हमें नीचे से जाना पड़ेगा। आप लोग बस SC प्रोजेक्ट का साउंड को एंजॉय करो, मैं नहीं बोलने वाला ज़्यादा, ठीक है। ओहो भाई, ओहो हाईवे से अब हम उतर चुके हैं। अभी हम जाएंगे भाई रोड से, सिटी बोल रहा हूँ। ओहो भाई 142 टच कर गई थी भाई, बड़ी इजी, बहुत इजी। भाई स्कैम हो गया मेरे साथ। मैंने वीडियो बना ली, वीडियो को एंड कर दिया, और जब भाई मैं वीडियो चेक करने लगा कि वीडियो बना कि नहीं, तो भाई स्टोरेज फुल आ गया पूरा, मतलब स्टोरेज सारा फुल हो चुका था। तो भाई टंकी फुल हो चुकी है अपने बाइक की। 1 हफ्ते तक फ्री हो गया हूँ, भगाऊँ चाहे जितना बाइक को। चलो आप लोग साउंड को एंजॉय करो बस, पटाखे।
होए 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 होए। ओ भाई थोड़ा माइलेज कम देने लगी। मुझे भाई इसके टैंक को फुल नहीं करवाना चाहिए था, गलती हो गई मेरे से। मैंने सोचा था कि माइलेज टेस्ट करूंगा भाई। अब इतना सारा फ्यूल इसमें भर गया है पूरा, तो भाई इसको तो भाई निकालने से रहा मैं 9 या 10 लीटर, 10 लीटर तो आराम से आया होगा, 1000 रुपये तो आराम से। ठीक है, तो भाई इसको फुल करवा के मैंने गलती कर दी। अब इसका माइलेज टेस्ट थोड़ा लेट आने वाला है, फिर अब 1 हफ्ते 2 हफ्ते बाद ही आएगा। जिस हिसाब से मैं बाइक को चलाऊंगा उस हिसाब से जल्दी ख़त्म हो जाएगा फ्यूल तो जल्दी आ जाएगा वीडियो, अगर जल्दी नहीं ख़त्म होता तो भाई लेट में आएगा वीडियो। ठीक है, तो थोड़ा भगाते हैं बाइक को और सुनाते हैं साउंड आपको। ठीक है, होए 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 होए। ऐसा लग रहा है जैसे पेट्रोल पीकर या और तेज आवाज कर रही है। मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। लोग अलग अलग ज्ञान देने लगे कि अलग ही चूतिया है भाई। तो हमने बुलेट जा रही है बट उसकी साउंड पता नहीं कर रही है कि नहीं, बट मेरी ओए होए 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 मुड़ कर देख रहे हैं भाई। सामने कॉप्स जा रहे हैं भाई, पुलिस पुलिस पुलिस। चलो थोड़ा सा भगाते हैं, देन उसके बाद आप घर की तरफ चलेंगे, क्योंकि भाई मेरा तो वीडियो एक वेस्ट हो गया। मतलब मैंने इतना बक बक किया, इतना दूर बाइक को घुमाया, बट वो सारा वेस्ट हो गया मेरा। मुझे फिर से शूट करना पड़ रहा है। तो भाई इस बात के लिए एक लाइक कर देना, एक सब्सक्राइब कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हो, कुछ भी। ओहो, एक लास्ट बार इसका स्पीड देखते हैं। अकेले राइड करने का मजा है, बट भाई हर्ष भैया लोग होते हैं साथ में तो भाई थोड़ा और ज्यादा मजा आता है। ओहो, ज्यादा ही मैंने रेव कर दिया क्या? ओके गाइज, बाइक को एक बार हम साइड में लगा के एक बार आपको साउंड और सुना देते हैं। ओके ओके, और वही यहीं पे वीडियो को एंड करेंगे। ठीक है गाइज, वाइजर को मैं खोल देता हूँ भाई। ओके भाई, कैमरा चल रहा है ना? चल रहा है। 73% चार्ज है अपना गोप्रो, और बाइक को करते हैं स्टार्ट। भाई ये थोड़ा सा गर्म है, बट ये जो है ना ज़्यादा ही गर्म हो जाता है। ठीक है, तो इसको स्टार्ट करते हैं और आपको सुनाते हैं बाइक की साउंड। मैं माइक को निकाल देता हूँ, अब तो भाई ये रहा कुछ अपनी बाइक का साउंड, और इसको करते हैं ऑफ, और इस वीडियो को भी यहीं पे एंड करते हैं। और भाई इसका प्राइस मैंने बता दिया था पहले भी। ठीक है, खांसी आ रही। 2000 का आपको ये मिल जाएगा एससी प्रोजेक्ट। भाई स्टिकर अच्छा तो लगा है वैसे। ठीक है,
एससी प्रोजेक्ट भाई अच्छा लगता है ये देखने में, और भाई अच्छी क्वालिटी का है भाई ये, मतलब अच्छी क्वालिटी का है। मुझे पहले लगता था भाई नॉर्मल कोई स्टील का बनता होगा, बट अच्छी खासी क्वालिटी का दोनों, ठीक है, दोनों की बात कर रहा हूँ मैं। और भाई ये अपना स्टॉक एग्जॉस्ट जो कि निकाल दिया गया है यहाँ से, तो पूरा खाली खाली सा लग रहा है। और ये लुक रही अपनी बाइक की कुछ ऐसी। और मैंने कुछ रैप वगैरह देख रखा है, बड़ी मुश्किल से इसके लिए कोई अच्छा सा रैप। अब देखते हैं मैं इसको कहाँ से करवाता हूँ, कब करवाता हूँ। हेलो भाई, छोटा बच्चा ऐसे कर रहा है भाई, हेलो, वो भी अपने पापा के सामने। ओ हो। चलो सही है भाई, ठीक है। तो भाई इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। और अगर आप चैनल पर न हो, सॉरी, आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा देना। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, ओके। और ये रहा अपने चैनल का नाम, ये देखो। अब भाई इसका वाइजर मैं सोच रहा हूँ चेंज करने का, क्योंकि भाई यहाँ से जो है ये थोड़ा सा डैमेज है, और नंबर प्लेट भी थोड़ा सा डैमेज है। तो भाई ये ना यूट्यूब बोला मैं, वैसे भी अच्छी खासी मतलब वो लुक ख़राब कर देता है ये दोनों, ये और ये दोनों। तो भाई रील वगैरह में देखता हूँ ना भाई, तो ये बहुत बेकार सा फील आती है कि कैसा लग रहा है ये दोनों चीज़ें, ठीक है। तो भाई दोनों चीज़ें को मैं देखूँगा आगे क्या करना है। और भाई टायर की बात कर रहा था मैं, तो भाई टायर जो है मैं इसको चेंज करने की ट्राई करूँगा। देखो कितना हो चुका है, फ्लैट अभी हो चुका है, अच्छा खासा फ्लैट हो चुका है। बट मैं सोचा भाई चलाता हूँ भाई, मैं भाई पैसे बचा रहा हूँ, ठीक है, जो है भाई सच है। मैं नहीं चाहता भाई फालतू का कौन सा वो करें। तो भाई अभी चल रही है, तो भाई जनवरी तक इसको चलाएंगे, देन उसके बाद अपन बदल देंगे अगर होगा तो। भाई इस वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।